भाई मतलब हम इस गेम के लिए झगड़ा करते थे, मैं और भाई दोनों। पता है हम दोनों बारी बारी गेम खेलते थे। और पता है हम इसके लिए ना चैलेंज करते थे कि कौन सबसे ज़्यादा स्कोर करेगा। ये हमारी बचपन की यादें हैं। पता है अभी भी मैं खेलती हूँ, लेकिन जब घर का वाईफाई बंद होता है तभी तभी मुझे इस गेम की याद आती है। और पता है मैं कॉइन तो ऐसे लुटती हूँ ना जैसे कि रियल में कॉइन मिलने वाला हो। एक भी कॉइन नहीं छोटी मैं। बहुत ही मज़ा आता है इस गेम में। देखो अभी भी मैं इतना कॉइन लूट रही हूँ ना, काश इतने रियल में मिलते। आउट हो गई।